हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप आप अच्छे होंगे। मेरा नाम है क्षितिज, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वो एडीवी के बारे में है। जो इसका फ्रंट ब्रेक का इशू था वो कैसे सॉल्व करें तो बताऊंगा आज इस वीडियो में। वीडियो को पूरा देखना दोस्तों। तो जिसने सब्सक्राइब नहीं करा प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट। चलिए दोस्तों, वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, जो इसमें ब्रेकिंग प्रॉब्लम आ रही थी वो एक फ्रंट ब्रेक में आ रही थी। फ्रंट ब्रेक्स में क्या प्रॉब्लम थी, इसकी कभी भी ब्रेक नहीं लगती थी इसकी, और काफ़ी आवाज़ करती थी। हर बार इसकी ब्रेक फेल हो जाती थी। अब थोड़ी दूर गाड़ी चलाइए, इसकी ब्रेक लगना बंद। तो मैंने क्या सोल्यूशन निकाला इसका, इसमें जो स्टॉक डिस्पैट्स हैं मैंने हटा दिए, और जो इसके नॉर्मल डिस्पैट आते हैं वो मैंने डाले इसमें। तो आप यकीन नहीं करेंगे, आवाज़ आना बंद हो गया, ब्रेकिंग अच्छी हो गई इसकी। तो इसमें जो प्रॉब्लम है वो इसकी स्टॉक डिस्पैच है। आप में से जिन को भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप एक बारी स्टॉक डिस्पैच हटा के नॉर्मल डिस्पैच लगाइए, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। होप करता हूँ आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।